अगर आप भी चाहते हैं कि हम खिज़र उमर की जैसी वीडियोस बनाएं, अगर आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड म्यूजिक जो है वो कहां से लेता है, आपने टेंशन नहीं लेनी। आपको मैं आज खिज़र उमर के सारे जो नो कॉपीराइट म्यूजिक हैं सारे आपको देने वाला हूं। जो है उनको कॉपी करके अपनी वीडियोस पर लगा सकते हैं। कॉपीराइट का इशू आएगा भी नहीं, सारी जिंदगी के लिए नहीं आएगा। आप कहां से ले सकते हैं, बल्कि आपको कहां से लेने की जरूरत नहीं होगी। मैं इसी वीडियो में आपको अटैच कर दूंगा वही साउंड जो आपको जरूरत होंगे। जो भी आपको जरूरत होगा मेरी वीडियो सेव करके आप अपने वीडियोस के ऊपर लगा सकते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अबू हुरैरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हुरैरा खान ऑफिशियल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक होंगे। तो जैसा कि आपको स्टार्टअप में बता दिया है कि मैं आज की वीडियो में क्या कहने वाला हूँ। आज की वीडियो में आपको बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त चीज़ लेकर आया हूँ, जो कि है खिज़र उमर की वीडियोज़ का बैकग्राउंड साउंड। अगर आप फनी स्टोरीज बनाती हैं या फिर फनी व्लॉग्स बनाती हैं तो ये वीडियो सेव करके अपनी जो है वीडियोज़ के ऊपर लगा सकती हैं। कॉपीराइट का इशू कोई भी नहीं आएगा। अगर कॉपीराइट का इशू आए तो मुझे जो है व्हाट्सअप कर देना। स्क्रीन के ऊपर जाने से पहले हमारे चैनल हुरैरा खान ऑफिशियल को प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। Run. तो हाँ जी, जैसा कि आपको मिल गए होंगे कि वो साउंड कौन कौन से हैं, सारा आपको बता दिया है कि खिज़र उमर के साउंड कौन से हैं, सारा कुछ आपको दिखा दिया है, बल्कि सुना दिया है। आपने अभी तक वीडियो भी सेव कर ली होगी। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी हर